हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू फूडी टेक चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं दोस्तों विंडोज़ 11 पर आपका ऑन स्क्रीन कीबोर्ड साउंड को कैसे ऑफ करते हैं। आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं दोस्तों। अगर आपने फूडी टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे एक रेड बॉक्स आ जाएगा, उसको क्लिक कीजिए, सब्सक्राइब हो जाएगा। और उसी के साथ बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए दोस्तों, हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सर्च बार में जाना है दोस्तों। यहाँ पर आपको टाइप करना है ऑन स्क्रीन कीबोर्ड। इस तरह से आपका कीबोर्ड जो है ओपन हो जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं कीबोर्ड के ऊपर ऑप्शन दिया हुआ है दोस्तों। इस तरह उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर जो चेक मार्क है उसको अनचेक करिए और उसके बाद नीचे से में देख सकते हैं ओके, उसके ऊपर ओके पे क्लिक कर लीजिए दोस्तों। यहाँ पर जो है आपका साउंड जो है कीबोर्ड का वो टर्न ऑफ हो चुका है दोस्तों। उम्मीद करता हूँ छोटा सा वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिए दोस्तों। इसी तरह हम अमेजिंग वीडियो बनाते रहेंगे। थैंक यू।